क्या कसूर मेरा था या बस मेरी वफा थी। मैं वक्त हो गया, तू लम्हा बन गई। मैं कहानी था, तू फसला बन गई। मैंने तो हर पल में तुझे मांगा था, और तू हर पल में किसी और की दुआ बन गई। मैं लिखता रहा, मुहब्बत करा, और तूने सुना किसी और का गीत। मैं था उस दास्तान का आखिरी पन्ना, जो कभी पूरा हुआ ही नहीं। तेरे साथ जीने का ख्वाब सजाया था, हर दुआ में तुझे ही पाया था। पर तू थी किस मोड़ पर जुदा होने के लिए, और मैं था सिर्फ खुद से खफा होने के लिए। जो कसमें खाई थी